नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर आर एस वर्मा और आज हम एक ऐसी मेडिसिन के बारे में बात करने जा रहे हैं। एक ऐसी मेडिसिन के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जैसे कि आजकल देखा जा रहा है सर्दी के मौसम में सर्दी जुखाम खांसी लोगों को अक्सर हो जाता है। सर्दी का मौसम आता नहीं है कि सर्दी जुखाम खांसी की समस्या से लोग बहुत ज़्यादा परेशान होने लगते हैं। जैसे कि सभी लोगों के घरों में देखा जाता है कि बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान होने लगते हैं। सर्दी खांसी जुखाम की समस्या उनमें बहुत ज़्यादा होने लगती है। तो आज के वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे और आज के वीडियो में मैं एक कॉम्बिनेशन के बारे में बात करने जा रहा हूँ जो कि बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। हमें क्या करना है, दो मेडिसिन का हम एक अलग कॉम्बिनेशन बताएंगे और दो मेडिसिन का हम एक अलग कॉम्बिनेशन बताएंगे। दोनों कॉम्बिनेशन तैयार करने के बाद आपको इस मेडिसिन को किस तरह से यूज़ करना है इसके बारे में बताएंगे। यह मेडिसिन कहाँ पे मिलेगी इसके बारे में बताएंगे और इन मेडिसिन का प्राइस क्या है इसके बारे में भी बताएंगे। तो मैं डॉक्टर आर एस वर्मा, आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आजकल देखा जा रहा है कि सर्दी के मौसम में लोग बहुत ज़्यादा परेशान होने लगते हैं। सर्दी खांसी जुखाम की समस्या लोगों में बहुत ज़्यादा बनने लगती है। तो आइए आज हम एक कॉम्बिनेशन के बारे में बात करेंगे। इस मेडिसिन के बारे में पूरी जानकारी देंगे। जी हाँ, हम 4 मेडिसिन के बारे में बताने जा रहे हैं। 2 मेडिसिन का कॉम्बिनेशन अलग तैयार करना है और 2 मेडिसिन का कॉम्बिनेशन अलग तैयार करना है। तो आइए सबसे पहले मैं दोस्तों ये बता देता हूँ कि 4 मेडिसिन आपको लेना होगा। होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे ये दवाइयाँ आसानी से मिल जाती हैं। तो सबसे पहले हमें 4 मेडिसिन खरीदना होगा होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से। ये सभी मेडिसिन का मदर टिंचर लेना होगा, क्यू फॉर्म लेना होगा। तो ये चारों दवाइयाँ आपको होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाती हैं। तो आइए जो पहला कॉम्बिनेशन आपको 2 मेडिसिन का बनाना है उन दोनों मेडिसिन का मैं नाम बता देता हूँ। तो आइए सबसे पहली मेडिसिन जो है र्यूमेक्स लेना है आपको, उसका मदर टिंचर लेना है और दूसरी मेडिसिन लेना है सिनेगा का मदर टिंचर। इन दोनों मेडिसिन को ले करके और वहीं से आप एक बड़ी फाइल ले लीजिएगा 100 ml की। उनके पास बड़ी शीशियाँ होती हैं। आप उसी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे आप कहेंगे तो आपको बड़ी वाली फाइल मिल जाएगी। इस बड़ी फाइल में इन दोनों मेडिसिन को रख लेना है, जिसमें से र्यूमेक्स मेडिसिन जो होती है, अगर आपको कफ की समस्या बहुत ज़्यादा है, गले में ये लगता रहता है कि यहाँ पे कुछ फंसा हुआ सा है, आप जब खांसते हैं, आपको जब खांसी आती है तो कुछ ज़्यादा निकलता नहीं है, लगता है यहाँ पे कुछ गले में कुछ फंसा फंसा सा है, सांस लेने में भी आपको लगता है कि कुछ काफ़ी ज़्यादा समस्या यहाँ पे है। तो आपके इस तरह की समस्या को बहुत जल्दी ये सही कर देता है। और अगर आपको वेदर चेंज होने की वजह से आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, आपको कफ की समस्या बन जाती है, तो इस तरह की समस्या को भी र्यूमेक्स बहुत जल्द सही कर देता है। तो अगर आपको ड्राई कफ की समस्या है और आप खांसते हैं तो कुछ निकलता नहीं है, फिर भी आपको लगता है यहाँ पे कुछ फंसा हुआ है, तो र्यूमेक्स यहाँ पे बहुत अच्छे से काम करती है। आइए हम दूसरी मेडिसिन के बारे में बता देते हैं। सिनेगा का मदर टिंचर आपको लेना है। यह मेडिसिन अस्थमैटिक कंडीशन में भी यूज़ की जाती है। ऐसा लगता है कि कफ बहुत ज़्यादा आ रहा है और सांस लेने में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है और ऐसा लगता है कि हम बोल नहीं पा रहे हैं। तो इस तरह की समस्या को बहुत जल्द ये मेडिसिन सही कर देता है। तो आपको क्या करना है, सिनेगा और र्यूमेक्स मेडिसिन को एक बड़े फाइल में रख करके इस मेडिसिन को सुबह सुबह खाली पेट आधे कप हल्के गर्म पानी, गुनगुना पानी में 20 से 25 बूंद डाल करके आपको सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लेना होता है। इस तरह की समस्या बहुत जल्दी मेडिसिन सही कर देती है। आइए हम दूसरे कॉम्बिनेशन की तरफ चलते हैं। दूसरी कॉम्बिनेशन में भी आपको 2 मेडिसिन खरीदना होगा, जिसमें से पहली मेडिसिन का नाम है स्टिक्टा का मदर टिंचर और दूसरा मेडिसिन है ड्रोसेरा का मदर टिंचर। ये दोनों मेडिसिन बहुत अच्छी मेडिसिन है। जिसमें स्टिक्टा मेडिसिन, इसमें क्या होता है, ड्राई कफ इसमें भी होता है और इस मेडिसिन का एग्रावेशन जब होता है नाइट के टाइम ज़्यादा एग्रावेशन होता है और जब आप लेटे होते हैं तो उस समय इसमें कफ की समस्या बढ़ जाती है। तो इस तरह की समस्या को बहुत जल्द सही कर देता है। स्टिक्टा का मदर टिंचर बहुत अच्छा मेडिसिन माना जाता है। और दूसरा मेडिसिन जो है ड्रोसेरा, कफ की समस्या को बहुत जल्द ये सही कर देता है। अगर आपको खांसी आती है तो इस तरह की समस्या को भी बहुत जल्द सही कर देता है। अगर आपको कफ बहुत ज़्यादा आ रहा है तो इस तरह की समस्या को भी बहुत जल्द सही कर देता है। तो दूसरा कॉम्बिनेशन जो आपको तैयार करना है, स्टिक्टा और ड्रोसेरा को लेकर के एक बड़े फाइल में डाल लेना है और अच्छे से सेक कर लेना है। इस मेडिसिन को भी पहले मेडिसिन के लेने के 10 मिनट बाद आपको 20 से 25 बूंद आधे कप पानी में, पानी थोड़ा सा गुनगुना हो, थोड़ा सा गर्म हो, ल्यूक वार्म वाटर हो तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो उसी में 20 से 25 बूंद आधे कप पानी में डाल करके
आप लेते रहें। आपकी खांसी की समस्या, आपके कफ की समस्या, जो खांसी आ रही है, ड्राई कफ बना हुआ है, तो इस तरह की समस्या को बहुत जल्दी ये चारों मेडिसिन मिल करके सही कर देती हैं। तो अगर आप इस तरह की समस्या से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो इस मेडिसिन का यूज़ कीजिए, बताए गए डोज के अनुसार इस मेडिसिन का यूज़ कीजिए, बहुत अच्छे से आपको फ़ायदा मिलेगा। इस सारे मेडिसिन का मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब कुछ लिख दूंगा, डोज भी लिख दूंगा, और किस तरह से कॉम्बिनेशन तैयार करना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब कुछ मिल जाएगा। तो आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा करके चेक कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में खांसी के बारे में था, कफ के बारे में था, और मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक वाले बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा। नीचे एक लाइक का ऑप्शन दे रहा होगा, वहाँ पे बटन को प्रेस कर दीजिएगा। उसके बगल एक रेड कलर का सब्सक्राइब के बटन दे रहा होगा, तो वहाँ पे जा करके आप चैनल को हमारे सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और उसके आगे एक बेल आइकॉन दिखाई देगा, तो बेल आइकॉन को दबाएंगे आप तो ऑल वाले पोर्शन पे आप सिलेक्ट कर दीजिएगा, जिससे हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। मैं इसी तरह का नॉलेजेबल वीडियो अपलोड करता रहता हूं, लाता रहता हूं। अगर इस तरह की समस्या से आपका जानने पहचानने वाला कोई बहुत ज़्यादा परेशान है तो उन तक ये वीडियो शेयर जरूर कीजिए, और इस वीडियो को हमारे अपने फेसबुक, व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पे शेयर जरूर कीजिए, ताकि उन लोगों को भी फायदा मिल सके जो लोग इस तरह की समस्या से बहुत ज़्यादा परेशान है। तो मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, वीडियो आप देखते रहिए। अगर आपको किसी प्रकार की समस्या है, किसी मेडिसिन के बारे में जानकारी चाहते हैं तो नीचे कमेंट्स बॉक्स दिया गया है दोस्तों, कमेंट बॉक्स में जा करके हमें कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो बस आज के लिए इतना ही मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, आप अपने आसपास साफ सफाई रखिए, कचरा ना फैलाइए, पॉलीथीन का उपयोग ना कीजिए, वातावरण को स्वच्छ बनाए रखिए, खुद भी स्वस्थ रहिए। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।